Okay, thank you, Punitaben. Good evening, North American NDS North American Group. I have to apologize to you guys because we have not posted any videos for last couple of 3 months, and because of the few personal circumstances. But we are going to do that every month, maybe every week if possible. Good evening to you, and. I'm fortunate that I've got chance to go and spend some time at this ashram here. And, you know, we all are following NDS. It's Chavan Guruji's vision, which is world without medicine, world without medicine. Another Adesh he has given, another order he has given to us, because this is a North American group, so we have to do it in English. However, if our speaker speaks any other language than English, then I will translate for you, all of you. Navratri is coming. We have a patients here. We have a sadhaks here with a different illnesses. And what they are doing, they are following Mataji's orders and the Suresh Bhai's guidance. You know, we all are, you know, getting ready to prepare and for the Navratri. And I want Suresh Bhai to talk about what is NDS. NDS is very simple. He tells you in a 2-3 simple languages what NDS is, you know, which is easily understood. This whole ashram, which is located in Himachal Pradesh, Surendranagar, and it is not too far from Chandigarh. People have been asking me, sending me a lot of emails and WhatsApp messages. How do we get there? It's very easy. You fly to Chandigarh, then you take a taxi, and then taxi will bring you to the ashram here. Divya Ashram, you can go to the website and you can see how the ashram is laid out. Beautiful pictures are there. And then also have a lot of testimonials from the patient, the sadhaks who have been already cured from here. And what we are going to do today, give you brief introduction. What has happened is that he got cured, and then he decided that this is the second birth I've got. I'm going to spend my time and my life to cure other people. Mm-hmm. So what has happened here, he built a beautiful, the small ashram we had. We got a gigantic ashram here. We got a lot of sadhaks can come and stay here and do their sadhana. They do their tap here, and then they get good results. With the Anandima's love, affection, and the directions, there are a lot of sadhak has been cured. And then the Suresh Bhai's operations and help here, all the sadhak gets a lot of attention, personal attention, and that's how the people get cured. My purpose of doing this session was the get everybody prepared for the long-term fasting, which is, you know, Nirjala long-term fasting. And our idea is Anandima will guide us, you know, what to do. I already sent you Anandima's fasting videos. You all have seen it. Okay, now there will be a live session. And then last 10 minutes, I'm going to give it for question and answer. Suresh Bhai, Anandima will be available. Of course, I will be available and will answer any questions you may have. So with that, I will ask Anandima to say a few words, and then Suresh Bhai will explain what NDS, the way they are pursuing it. Guys, I have been to a lot of NDS seminar. You know, this is probably my 15th or 16th seminar. The people who follows NDS to the T, to the words, to the spelling of NDS, this is the place. They follow. They don't talk about, they don't sell the supplements. They don't sell anything. NDS, they follow 100%, and they give you the results 100%. And that's my guarantee. You know, I'm seeing it, what happens here. With that, we will ask for Anandima's blessing. Before we do that, behalf of North America, I'm going to give Anandima one pen, behalf of all of us. This is great. Thank you. First, I am doing pranam to my Sadhgurudev. Param Pujya Sadhya Akhandanand Giriji Maharaj Ji. And next, I am doing pranam to Param Pujya Sadhya Bibi Chauhan Guruji, who is the father of our advanced new diet system, Tap Seva Smiran Marg.
Pranam, Namaste. I am living at Himachal Pradesh, Divyasis Ashram, and I had followed advanced new diet system since 5 years. And my experience is on Nirjala fasting, long Nirjala fasting, short Nirjala fasting. I had done many Nirjala fasting. In 1 year, I had done 200 Nirjala fasting. Oh. And continue Nirjala fasting. I have done 15 days. And every Navaratra, I had done 9 days Nirjala fasting, 10 days Nirjala fasting continue. And I had got many benefits in spiritual life and health life also. So advanced new diet system is not a treatment. It is not it is only a sadhana. We have to do it as a sadhak. First we have to understand what is advanced new diet system. Advanced new diet system is nothing but it is only back to nature. We have to go to nature. We love nature. We are living at city and we have forgotten the to friendship with nature. We are not doing friendship with nature. We are doing friendship only with our relationships. So we have to do friendship with nature. Lord has given us the free medicine, that is our air fasting. We have to do air fasting, breathing. So this is our without fee, we are doing fasting. If we are in diseases, we are always going to medical treatment, only to hospital and to doctor. We are giving money to them and purchasing diseases. We have to live disease-free life. Disease is impossible, but we are not doing it properly. We are eating only cooked food, dead food. For that reason, we are getting toxin in our body. We have to do, by Nirjala fasting, we have to do toxin-free to our body. So, advanced new diet system is only eat God-made food, raw food, nature food. We have to cleansing our body. We clean our body by doing anima, sanjivani kriya, and by doing fasting, intermediate fasting, 8 hours. We don't eat that time, not drink also water, not drink also tea, not drink also coffee, only air. We take only air for 8 hours, dry fasting. Go ahead, fast 1 hour, 2 hours, 3 hours. इस तरीके से 8 hours. You have to go to 8 hours. Increase our time limit. After that, you have to take a detox juice. That is khira, karela, tomato, cucumber, or tomato, or bitter gourd. Juice. Otherwise, you have to do green juice
that you have you already know that green, what is green juice, detox juice, amla for gooseberry. Yeah, American gooseberry. American gooseberry and leaf, green leaves, palak, coriander, mint, ginger, lemon, you have kari patta, and you take that juice, tomato juice or asgard juice. चारों जूस में से कोई भी एक जूस आप ले सकते हैं, कोई रीजनल, सीजनल एंड ओरिजिनल. यू हैव टू टेक रीजनल, सीजनल, ओरिजिनल. बट इन अमेरिका इट इज डिफिकल्ट, सो यू टेक व्हाट इज अवेलेबल इन योर एरिया. जो भी आपके एरिया में अवेलेबल है, अगर अवेलेबल हो पा रहा है तो आप ले सकते हैं पहला जूस. उसके बाद आप डेढ़ दो घंटे बाद, आफ्टर टेकिंग द डिटॉक्स जूस, यू गिव गैप 2 आवर्स, और देन इफ यू आर फीलिंग हंग्री, अगर आप बहुत भूख, आपको बहुत जोर लग रहा है, कड़क भूख हो रही है, अभी आप नहीं रह, ना लेके नहीं रह पाएंगे, तब आप जू, अगर आपको क्रोनिक डिजीज है तो आप रसाहार पे रहिए, जूस जूस पे रहिए, वेजिटेबल जूस. वेजिटेबल जूस ज्यादा सफाई करती है, बॉडी की क्लींजिंग करना जरूरी है, क्योंकि हमारे अंदर में टॉक्सिन जमा हो गया है, तो टॉक्सिन को निकालना जरूरी है. हम गलत आहार, अयोग्य आहार के कारण हमारे अंदर में टॉक्सिन जमा हुआ है, कुक फूड खा के, तो उसको निकालना जरूरी है. उसको निकालने के लिए हमको ये प्रथा करना पड़ेगा. जूस पे रहेंगे तो आप ये, आपकी जीवनी शक्ति सेव होगा, बचेगा. अगर जीवनी शक्ति, क्योंकि हम डाइजेशन में ज्यादा खर्च हो जाती है, तो डाइजेशन में ज्यादा खर्च ना हो और बचे, और हम हमारा हीलिंग पे लगे, तो इसके लिए हमको सिर्फ जूस पे रहेंगे तो अच्छा है. नहीं रह पाएंगे तो फ्रूट्स लीजिए, सलाद लीजिए, लेकिन सॉल्ट को अवॉइड करिए. सॉल्ट, मसाला, नमक, ये सब हमारा, दीज आर नॉट आवर फूड. सॉल्ट इज नॉट आवर फूड. दिस इज ऑल्सो ए साइलेंट पॉइजन. मिल्क इज ऑल्सो ए मिल्क, सॉल्ट, सुगर, दीज थ्री आर, एंड ग्रेन, दीज फोर्स आर साइलेंट किलर पॉइजन. तो इसके लिए आप इसको अवॉइड करना है, मतलब पूरी तरह छोड़ना है, अवॉइड नहीं, छोड़ना है. और आप अगर छोड़ पाएंगे तो जल्दी ठीक होंगे, क्योंकि नमक को डाइजेस्ट नहीं होती है, उसको भी हमको जीवनी शक्ति फेंकता है, वो हमारे बाहर किडनी के माध्यम से, मतलब यूरिन के माध्यम से, पसीना के माध्यम से बाहर निकलना है, उनको ज्यादा मेहनत करना पड़ता है नमक को बाहर फेंकने के लिए. तो अगर आपको डिजीज है, रोग है, बीमारी है, तो आप बिल्कुल सॉल्ट को स्टॉप कर देना है, तब आपको जल्दी फायदा होगा. तो इस तरीके से रात तक हमको यही लेना है. इन इवनिंग ऑल्सो यू हैव नॉट टेक, यू विल नॉट टेक कुक फूड. बहुत लोगों ने शाम के टाइम में कुक फूड ले लेते हैं, बोलते हैं हम न्यू डाइट सिस्टम कर रहे हैं, वी आर डूइंग न्यू डाइट सिस्टम सिंस फ्रॉम 4 इयर्स, सिंस फ्रॉम 10 इयर्स, 8 इयर्स. बट आई एम इन माई एक्सपीरियंस that is not, they are not doing new diet system, because the new diet system is only nature food. ye samajhna hai humko, god made food hi lena hai, kyunki our food is nature food. insaan ka bhojan sirf nature food hai, lekin hum jab se invention ho gaya ye aag ki, tab se hum ye le rahe hai, cook food ka aadat bana diye hai, और वो खा रहे हैं, तभी हम आज बीमार है. हमारे अंदर में मल जमा हुआ है, रुका हुआ है. रोग कुछ नहीं है, अंदर में मल है. ये मेडिकल साइंस ने कुछ ना कुछ नाम दे दिया है, लेकिन वो कुछ भी नहीं है. हमारे अंदर में मल रुका हुआ है, और मल के कारण हमको बीमारी का ये हो रहा है, हमारा सफाई नहीं हो रही है. तो सफाई के लिए आपको निर्जला फास्टिंग पे फोकस करना पड़ेगा. अरे अभी मैं पॉइंट पे आ रही हूँ, जो मतलब रात तक आपको गवर्नमेंट फूड पे रहना है, एनिमा करना है, संजीवनी क्रिया, यू हैव टू डू एनिमा
after going natural call, you have to do enema back to back 3 times in morning, 3 times in afternoon, and 3 times at evening. So after that, you have to focus. Now, 15 October 2023 is 24 October 2023 Navaratri आ रही है, शारदीय नवरात्रि. अब 15 डेज बचा है लेफ्ट वो आने के लिए, कमिंग. सो 15 डेज में आप अभी फोकस ये करना है कि रसाहार, जूस पे रह जाइए. 15 दिन अगर आप जूस पे रहेंगे तो अच्छा से नवरात्र में निर्जला कर पाएंगे, आपका बॉडी हल्का हो जाएगी, आपका कुक फूड जो भोजन किए होंगे तो वो भी निकलना जरूरी है. इसके साथ एनिमा करना है और निर्जला पे फोकस करना है. धीरे धीरे 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, जितना दिन कर पाएंगे. अगर नहीं कर पाए निर्जला फास्टिंग तो आपको वाटर पे, जल पे करिए. अगर जल पे कर पाएंगे तो वाटर फास्टिंग भी बहुत बहुत फायदा देता है. 3 डेज वाटर फास्टिंग इज इक्विवेलेंट टू 1 डेज निर्जला फास्टिंग, और 10 डेज जूस फास्टिंग इज इक्विवेलेंट टू 1 डेज निर्जला फास्टिंग. तो आप अगर 3 दिन जल पे भी रहेंगे तो 1 दिन निर्जला फास्टिंग में काउंट किया जाएगा. तो इसी हिसाब से आप देखिए निर्जला का कितना पावर है. तो आपको हेल्थ इज वेल्थ बोला गया है, तो आपको निरोगी काया चाहिए. क्योंकि कुछ भी करने के लिए, आप अगर आप बिजनेस करना भी चाहते हैं, अगर युवा, अगर आप नौकरी करना चाहते हैं, सर्विस करना चाहते हैं, कि आध्यात्मिक उन्नति करना चाहते हैं, किसी के लिए भी काया निरोगी चाहिए. दिस इज योर व्हीकल, तो योर बॉडी इज योर व्हीकल. तो यू हैव टू फिट योर बॉडी, मतलब आपको बॉडी को ठीक रखना पड़ेगा. ठीक रखने के लिए आपको नेचर फूड पे रहना है, रसाहार पे रहना, निर्जला का करना है. अगर आप निर्जला जल पे नहीं रह पा रहे हैं तो आप नींबू पानी, लेमन वाटर पे प्रयास करिए, लेकिन विदाउट स्वीट्स, विदाउट सॉल्ट. किसी किसी को पानी भाता नहीं है. जो एनडीएस करते हैं, जो लोग न्यू डाइट सिस्टम और पानी, सिंपल पानी का पीने का आदत नहीं होती है तो इतना पी नहीं पाते हैं. अगर 2-4 बूंद नींबू भी डाल देते हैं तो अगर पी के हम कर सकते हैं, लेकिन नमक और मीठा नहीं डालना है, क्योंकि सॉल्ट एंड स्वीट्स आर नॉट आवर फूड. तो इसके लिए इसको त्याग करना, तब आपका शरीर कायाकल्प हो पाएगा. तो अगर नींबू पानी में नहीं रह पाए तो आप आसगढ़ की जूस पे रहिए, एसगढ़ की, और नहीं तो फिर कोई मोनो जूस पे रहिए, जो भी आपको पसंद है मोनो जूस, वो जूस पे रह पाएंगे. ऑरेंज जूस हो गया या एप्पल जूस हो गया, जो आपके पास अवेलेबल, जो भी मोनो डाइट बोला जाता है उसको, मोनो जूस पे भी आप रह सकते हैं. अब बीच बीच में निर्जला भी कर सकते हैं. अगर 2 दिन मोनो जूस पे रहे, 1 दिन निर्जला कर दीजिए, 2 दिन मोनो जूस पे रहिए, फिर 1 दिन निर्जला कर दीजिए. इस तरीके से 9 दिन का सेलिब्रेट करिए खुशी से, बहुत आराम से. और उसमें आप ज्यादा से ज्यादा सुमिरन, यू हैव टू डू मेडिटेशन, ध्यान पे ध्यान देना है, और एनिमा पे ध्यान देना है. अगर सूरज आते हैं, सन बात पे भी ध्यान देना है. ये सब चीज अगर करेंगे और बात करेंगे, सिंपल बात नॉर्मल वाटर में भी करेंगे, तो आप निर्जला अच्छे से कर पाएंगे. तो हमारा इधर बहुत साधक है जो बहुत ठीक है, और हमारा सुरेश मल्ली बेटा, ये मेरी बेटा है, परम पूज्य सद्य बीबी चौहान गुरु जी की कृपा से, ब्लेसिंग से ये मुझे अनमोल बेटा मिले. और इन्होंने पोस्ट स्टेज कैंसर, क्रोनिक डिजीज स्टेज निकल गई थी, और उन्होंने एडवांस न्यू डाइट सिस्टम फॉलो करके और निर्जला फास्टिंग करके और रसाहार करके 8 महीने में नॉर्मल रिपोर्ट इनकी आई. जब डॉक्टरों ने मना कर दिए थे, हाथ खड़े कर दिए थे कि अब नहीं रहेंगे, और इससे इन्होंने मतलब ठीक हुए. और उनका मन में यही था कि मुझे नई जिंदगी मिलेगी तो मैं दवाई रही दुनिया में,
लगूंगा. ये हमारा मेडिसिन फ्री वर्ल्ड है, बिना दवाई से हम ठीक हो सकते हैं. हमारा दवाई है निर्जला, इम्यूनिटी पावर हमारा निर्जला फास्टिंग है. लंगनम परम औषधम बोला गया है, मेडिसिन में श्रेष्ठ है वो. और प्रभु का दिया हुआ फ्री मेडिसिन है, परमात्मा का फैक्ट्री में बना हुआ है. गॉड की लॉर्ड की लॉर्ड खुद अपनी फैक्ट्री में बना के हमको दे रहे हैं, लेकिन हम उसको मतलब ले नहीं पा रहे हैं, उस पर जोर नहीं दे रहे हैं. और दवाई पे जोर दे रहे हैं जो मैन मेड साइंस है, मतलब जो इंसान बनाया फैक्ट्री में, केमिकल डाला हुआ, उसी मेडिसिन उसी डॉक्टर पे हम डिपेंड कर रहे हैं, इसीलिए हम स्वस्थ नहीं हो पा रहे, जहर डाल रहे. तो ये निर्जला करके सुरेश बेटा ने ठीक हुए है. 11 डेज कंटिन्यू निर्जला करे उन्होंने, और उसके बाद वीकली कंटिन्यू 4 डेज निर्जला एंड 3 डेज जूस फास्टिंग ही आर डन आर 2020. ऐसे उन्होंने 8 महीने करे और उनका नॉर्मल रिपोर्ट आया. और नई जिंदगी मिलेगा तो मेडिसिन फ्री में लगेंगे बोल के उन्होंने यहाँ पे आप लोगों की सेवा के लिए, उन्होंने गुरुजी की कृपा से आप लोगों के सहयोग से यहाँ बहुत सुंदर एक नेचर में हमारा दिव्याशीष परम सुख आश्रम जो एडवांस न्यू डाइट सिस्टम का स्पिरिचुअल सेंटर बना है. और यहाँ हमारा बहुत साधक है जो कैंसर से ठीक हुए हैं, हमारा उसमें अभी भी प्रेजेंट है. हमारे पास कविता जी है, शशि जी है, जो कैंसर से ठीक हो चुके हैं. और उनका मतलब वो बहुत तप करे है, यही निर्जला में ही करे है. तो कविता जी जो है उनको बहुत ही मतलब उनका बहुत एक्सपीरियंस है, और सुरेश जी का गाइडेंस से उन्होंने करे है. तो कविता जी थोड़ा 2 मिनट अपनी अनुभव सुनाएंगे तो आप लोग निर्जला कर पाएंगे. बिफोर कविता जी स्टार्ट्स, देयर आर 3 questions हैज कम. What she meant by 3 times morning, afternoon, and evening enema is that quantity. You don't need to take the complete 1 liter at the same time. So you divide the one and a half liter into 3 times. Mm. So you take 3 times in the morning, 3 times in the evening. So you take a little bit, 1/3. 700 ml. Yeah, 700, you know, one amount, one time. Go and do your services, do second, and then do third. So 3 times, but it's a 1/3 quantity each time. So that's what the question was. So and what if I summarize what Mataji Anandi Maharaj ne bataya, what she meant by this is the basic thing is to you we've been eating a lot of cooked food, and cooked food has created a lot of toxins in your body. So what we need to do is either you go, the best thing to do is the nirjala. Second best thing is to do the rasahara. Third best thing to do is having a salad, you know, if you have to have it. But she's saying that we all must be ready for Navratri. How do you get ready for Navratri? She went step by step how to do that. How do we do that? So she says, hey, try to stay on a juice diet for so long. Then do nirjala in between. Again, juice diet. Again, do nirjala. And slowly, slowly, you built up the resistance where you should be able to do long-term nirjala. Now, Kavita ji is one of the survivors who has gone through the cancer curing process. And I would like her to go and share with us, you know, what experience she went through. Kavita ji, please. Hindi bhi continue. Karo, Hindi chalega. I'll explain to them. Yeah, later. Go ahead. आप सभी एनडीए साधकों को मेरा हाथ जोड़कर नमन. मेरा नाम कविता है, मैं रोहतक हरियाणा से हूँ. मेरी जो एज है वो 32 इयर्स है. मुझे एक कोलन कैंसर था जो कि मेटास्टेटिक होकर लीवर और लिम्फ नोड्स में भी जा चुका था. फॉर देयर ट्रीटमेंट आई हैव टेकन 3 शेड्यूल्स ऑफ कीमोथेरेपी. इन द फर्स्ट शेड्यूल आई हैव टेकन 6 cycles of chemotherapy, and in the second schedule I also have taken 6 cycles of chemotherapy, and in the third schedule again I have taken 6 chemo cycles. In the first schedule, after taking 6 chemo cycles, my disease is reduced 60%, but after 6 chemo cycles my disease is becomes stable,
एंड आफ्टर 6 साइकिल्स मींस आफ्टर टेकिंग 18 साइकिल्स ऑफ कीमोथेरेपी माय डिजीज इज इंक्रीजेस 30%। मींस 18 कीमो साइकिल्स लेने के बाद भी मेरी जो बीमारी है वो 30% इंक्रीज हो गई थी। तो उसके बाद आई बिकम डिसअपॉइंट एंड आफ्टर दैट आई केम इन एनडीएस बिकॉज एलोपैथी डज नॉट वर्क ऑन मी। एंड आफ्टर फॉलोइंग एनडीएस हेयर आई हैव टेकन एनडीएस शेड्यूल एंड इन दिस मतलब एनडीएस के अंदर मैं यहाँ मेनली निर्जला फास्टिंग पर रही। यहाँ मैंने 3 महीने के अंदर 90 दिन में 50 निर्जला किए हैं और उससे मुझे बहुत आराम मिला है। अब मतलब जो मेरे कीमो के साइड इफेक्ट्स थे, मेरी जो बीमारी थी उसके जो साइड इफेक्ट्स थे वो मेरी बॉडी के अंदर से बिल्कुल चले गए हैं और मैं बिल्कुल स्वस्थ महसूस कर रही हूँ। तो एनडीएस के अंदर अगर आपको ठीक होना है तो उसके लिए निर्जला फास्टिंग के ऊपर मतलब आपको फोकस करना होगा। यहाँ मैंने 11 दिन का लंबा निर्जला एक बार किया है, 9 दिन का लंबा निर्जला एक बार किया है, बाकी वीक में 3 दिन का निर्जला अभी भी मेरा चल रहा है। 3 दिन हम निर्जला कर रहे हैं, 4 दिन दसहर पर रह रहे हैं। तो जितने भी क्रोनिक पेशेंट हैं, क्रोनिक डिजीज से जितने भी ग्रसित आदमी हैं, मैं तो उनको यही कहूंगी कि वो भी निर्जला फास्टिंग के ऊपर फोकस करें। जितना बॉडी आपका साथ दे रही है उतना आप अपनी निर्जला फास्टिंग को बढ़ाएं, और अगर आपसे निर्जला नहीं हो रहे हैं तो आप रसाहार कर रहिए, इससे आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। जो हमारा कुक्ड फूड है वो हमारा भोजन नहीं है, जो नेचुरल फूड है आप उसके ऊपर रहिए, वही हमारी बॉडी को सपोर्ट करेगा और जो हमारी प्राण शक्ति जीवन शक्ति है उसको बचाएगा, जो कि हमारी बॉडी को हील करेगी। क्योंकि अगर हम अपनी बॉडी के अंदर डालते रहेंगे, खाते रहेंगे, तो हमारी जो जीवन शक्ति है उसको टाइम नहीं मिलेगा कि वो हमारी बॉडी को हील कर सके। तो हमें अपनी बॉडी के अंदर डालना बंद करके निकालना चालू करना है, और निकालेंगे किसके थ्रू? एनिमा के थ्रू। तो हमारी बॉडी में जो भी टॉक्सिन्स जमा हो रखे हैं हमें उनको एनिमा के थ्रू निकालना है। जितने भी क्रोनिक डिजीज से ग्रसित पेशेंट हैं उनको एनिमा के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करना है। आधा काम आपका एनिमा करेगा, आधा काम आपका निर्जला फास्टिंग करेगा। तो जो क्रोनिक पेशेंट्स हैं उनको दिन में 9 से 10 बार एनिमा करना चाहिए। मीन्स जो 1.5 लीटर का पोट है वो आपको एक बार सुबह, एक बार दोपहर, एक बार शाम को लेना है। जो हमारा 1500 ml है हमारा, उसको हमें 3 times में लेना है। 500 ml एक बार, 500 ml एक बार, 500 ml एक बार। तो इस तरह से आपको एनिमा के ऊपर फोकस करना है और निर्जला फास्टिंग के ऊपर फोकस करना है। जो क्रोनिक पेशेंट्स है उनको अपने एक्सपीरियंस से मैं बता रही हूँ कि उनको जो लॉन्ग निर्जला फास्टिंग है उसके ऊपर ज्यादा फोकस करना है। मीन्स 3 से 5 दिन के लिए तो निर्जला फास्टिंग जरूर करना है, क्योंकि दिन दिन के बाद ही ऑटोफेगी स्टार्ट होती है। एंड ऑल यू नो कि व्हाट इज ऑटोफेगी। ऑटोफेगी 2 words से मिलकर बना है, ऑटो प्लस फेगी। ऑटो मीन्स सेल्फ और फेगी मीन्स ईटिंग, मीन्स सेल्फ ईटिंग। मतलब हमारी जो बॉडी है वो हमारी डिजीज को सेल्फ ईटिंग करना स्टार्ट कर देती है, मींस खुद ही बीमारी को खाना शुरू कर देती है। और वो किस में होता है, कब खाना शुरू करती है? वो ऑटोफेगी के अंदर होता है। और ऑटोफेगी कब स्टार्ट होगी? जब हम निर्जला फास्टिंग पर फोकस करेंगे, निर्जला फास्टिंग करेंगे। निर्जला फास्टिंग जब हमारी 48 से 72 घंटे मीन्स 48 to 72 hours के अंदर ऑटोफेगी स्टार्ट होती है, तो उसके लिए हमें कम से कम 72 hours ड्राई फास्टिंग करनी है, उसके बाद ही ऑटोफेगी स्टार्ट होगी। और जो हमारी बॉडी की एक्चुअल हीलिंग है वो ऑटोफेगी स्टार्ट होने के बाद ही होती है। तो जितने भी क्रोनिक पेशेंट्स हैं उनको कम से कम 72 hours निर्जला फास्टिंग जरूर करनी है, क्योंकि उसके बाद ही ऑटोफेगी स्टार्ट होगी और जो बॉडी है वो खुद अपनी बीमारी से लड़ना स्टार्ट कर देगी और धीरे धीरे उन सेल्स को, कैंसर सेल्स को खाना शुरू कर देगी और वो हमारे शरीर से खत्म हो जाएंगे। तो मैं आप लोगों को यही संदेश देना चाहूंगी एज ए कैंसर सर्वाइवर कि आप लोग भी ड्राई फास्टिंग के ऊपर फोकस कीजिए, और अगर ना रहा जाए तो रसाहार जूस पर रहिए और जूस लीजिए। जैसे ही आपकी बॉडी को सही लगेगा आप तुरंत ड्राई फास्टिंग स्टार्ट कर दीजिए। तो मैं आप लोगों को यही मतलब संदेश मैसेज देना चाहूंगी कि ड्राई फास्टिंग के अंदर ही एक्चुअल जो शक्ति है बॉडी को ठीक करने की वो उसी के अंदर ही है।
मतलब एक हमारा मतलब जो ब्रह्म अस्त्र है बॉडी को ठीक करने का, किसी भी बीमारी को ठीक करने का, वो ड्राई फास्टिंग ही है। तो आप उसके ऊपर फोकस कीजिए और अपनी बॉडी को हील करने का टाइम दीजिए और इस एडवांस एनडीएस के रास्ते को अपनाइए। थैंक यू। थैंक यू. सो व्हाट कविता हैड कंक्लूडेड दैट वी मस्ट इन ऑर्डर टू एक्टिवेट ऑटोफैगी फिनोमिना व्हाट वी मस्ट डू इज टू डू निर्जला एटलीस्ट 48 आवर्स टू 72 आवर्स एंड वी ऑल हैव डन इट राइट. लास्ट सितंबर वी डिड फर्स्ट वीक वी डिड 24, नेक्स्ट सेकंड वीक वी डिड 48, देन वी डिड 72 आवर्स, देन वी डिड 96. What gets me is the most important message what Anandima given it to us. One nirjala equal to 3 days worth of juicing or 10 days Water water fasting. And then how many days juicing? 10 days ten. juice fasting is One equivalent to 1 day nirjala. nirjala. Yeah. So this message need to be understood that why nirjala is so important, guys. It's a nirjala is the key factor of getting any chronic disease resolved, period. I want Suresh Bhaiya to say a few things, about the advanced diet system and how did he conquer his the can you imagine somebody comes and tells you, doctor comes and tells you, hey, you got 4 days to live. Where would you go? What would you do? I would like him to explain to us, what did he go through? Go ahead and explain. Go ahead. दिव्याशीष परम सुख आश्रम की तरफ से सभी एनडीएस साधकों को हार्दिक शुभकामनाएं. मेरा नाम सुरेश कुमार, मैं रोहतक हरियाणा से हूं और सन 28 अप्रैल 2020 से मैंने निर्जला उपी अपना एनडीएस शुरू किया था गुरुजी के सानिध्य में, डॉक्टर बी चौहान गुरुजी के सानिध्य में. तो उससे पहले मुझे डॉक्टरों ने जवाब तक दे दिया था कि अभी 2 4 दिन की लाइफ बची है, इससे आगे कुछ भी नहीं है. उसके बाद ही मुझे एनडीएस शुरू करने का मौका मिला था गुरुजी के सानिध्य में. तो उस दिन से लेकर आज तक मेरा एनडीएस से इतना मतलब समझो लगाव है कि मैं उसको छोड़ ही नहीं पाया. और उसी के कारण जो मेरी कैंसर, जो डॉक्टरों ने मना कर दिया था कि अब तो ठीक होने में भी मतलब कोई गुंजाइश नहीं है ठीक होने की भी, तो वहां से वापसी करना मेरे लिए बड़ा एक सौभाग्य की बात है. और उसका मैं जो मेरा जीवन जो मुझे मिला है उसका मैं अपना जीवनदार अपने गुरु श्री विवान चौहान जी को मानता हूं जिन्होंने मुझे दूसरा जन्म दिया है. तो मैं सभी साधकों को यही कहना चाहूंगा कि इसमें हमारे शरीर में कैंसर नामक कोई बीमारी है ही नहीं, तो सिर्फ हमारे मेडिकल साइंस का फैलाया हुआ जंजाल है जिसको हम उनके मानते हुए चले जाते हैं, उसमें फंसते हुए रहते हैं. लेकिन अगर हम अपना एनडीएस सही तरीके से फॉलो करते रहेंगे तो इसमें किसी भी का मतलब न्यू डाइट सिस्टम, और अभी गुरुजी ने उसका नाम बना दिया है एडवांस न्यू डाइट सिस्टम, जिसमें पका हुआ भोजन सभी हमें छोड़ देना है, दूध दूध प्रोडक्ट्स भी छोड़ देने हैं, ओनली जूस फ्रूट्स और वेजिटेबल सलाद, यही हमारा डाइट रहना चाहिए उसमें, और जितना हो उसके निर्जला फास्टिंग. तो मैं तो यही सभी साधकों को कहना चाहूंगा कि जो भी साधक एडवांस न्यू डाइट सिस्टम को सही तरीके से अपना पाएगा वो अपने सभी रोगों को आराम से दूर भगा पाएगा. Guys, what Suresh Bhaiya shared with us, his own experience in a very, very briefly. In fact, we can write a case study for him, But what he basically saying that if you follow NDS diet system, the way he had conducted himself and disciplined himself to understand that, hey, going to Nirjala fasting is only way out for me, because he was already contained with a cancer which was very, very aggressive. So he emphasized, why Nirjala fasting is so important and this advanced new diet system. I mean, now I think it's a time for any question answer. The question again, second question, same question got repeated again. What we are saying it, whatever part you have, enema part you have, just divide into one third and take one third one time, go and do your call, and then the water has to be room temperature, body temperature. Don't shock the body, or don't put it too hot, don't put it too cold. It just has to be room temperature. Body doesn't go through shock. So anyway, so take one third, and one third. Before what used to happen, I'm talking in my case, nobody told me this. So when I try to take the whole full pot,
half of the thing comes out. You know, it doesn't even go in, it doesn't even retain. The way what Maane explained, what she explained to us, that allows you to water to go through complete. So one time you sleep on one side, one time you sleep in the center, and one time you sleep on the right hand side while you're taking the enema. So same three times a day, but three times turns into nine times because you are taking, you know, one third, one third, one third. Okay, with that, we are opening for question answer. I think we have gone a little bit too far. Just tell, please question into your comment box, or if you don't have any question, we're gonna conclude. Anandima, conclude. Nirjala karna asan ho jati hai, lekin nirjala khulne pe bhi dhyan dena hai. And nirjala fasting karte samay uhad aati hai bahut hamare body pe, kyunki hamare andar hamara jo bikar hota hai, mal hota hai, वो जीवनी शक्ति को समय मिलता है निकालने के लिए, तो किसी भी माध्यम से निकालते हैं, खाली एनिमा के माध्यम से नहीं, वो आपको दर्द के माध्यम से भी हो जाता है, जलन हो जाती है छाती पे, कभी कभी हमको खांसी हो जाती है, बुखार आ जाता है, ये सब चीजें हमारा उल्टी का उबकाई का आ जाता है, मुंह खराब लगता है, कड़वा लगती है, तो ये सब चीजें आती है, क्योंकि उसी के हमारा जो नौ द्वार है, शरीर के नौ द्वार है, नौ द्वार के माध्यम से टॉक्सिन निकलने की प्रयास करता है, स्किन के माध्यम से भी मल विकार निकालने की परमात्मा कोशिश करते जीवनी शक्ति हमारा, तो उसके लिए हम घबराना नहीं है, और उसी समय हमको ध्यान देना है संजीवनी क्रिया पे, स्नान पे और संवाद पे, बाकी गहरी नींद चाहिए, और शवासन लेट के अपने को विश्राम, रेस्ट इज द बेस्ट डॉक्टर, तो रेस्ट लेके अपने को शांत रखना है और उसको उभार को कुछ आने देना है, जैसे समय बीत जाएगी तो अपने आप वो चीज ठीक हो जाएगा, लेकिन एनिमा करना है और जलन होने से बमन क्रिया करना है, हमको कुंजल क्रिया करके जलन हो, सब में दर्द हो तो निकालना है, ऊपरी आंत की सफाई हमारा बमन क्रिया से होगा, तो उसको करना पड़ेगा, आपको सहयोग करना पड़ेगा जीवनी शक्ति को ये सब करके, उसके बाद मेन बात है उभार आती है जितना कर पाए करे, खोलने का, जब निर्जला खोलते हैं हम उसी समय हमको बहुत भूख लगती है, जैसे ही लेना चालू कर देते हैं तो उस समय हम थोड़ा ध्यान रखना है, खोलते समय जब भी खोले, अगर आप 2 days इफ यू हैव डन 2 days निर्जला फास्टिंग, देन यू हैव टू टेकन 2 days जूस फास्टिंग, मतलब 2 दिन निर्जला करें तो 2 दिन जूस पे रहना है, 3 दिन निर्जला करें तो 3 दिन जूस पे रहना है, लेकिन खोलेंगे आप डिटॉक्स जूस से, नॉट इन लेमन वाटर, नॉट इन वाटर, यू हैव टू ओपन योर निर्जला फास्टिंग इन डिटॉक्स जूस। ये भी क्यों ना हम सफाई के लिए, हम गंदगी साफ करने के लिए निर्जला करे हैं, तो मल हमारा जब डिटॉक्स जूस लेंगे तो और निकलेगा, जब हम शुरू करेंगे तभी डिटॉक्स जूस से ही खोलना है, और उसके बाद वो खोलते समय भी जो जितना लंबा निर्जला करा होगा उसको उसी हिसाब से थोड़ा मात्रा में लेना है, और एक स्पून में धीरे धीरे लेना है, और 20 मिनट लगाना है, अगर 100 ml आप जूस ले रहे हैं तो 20 मिनट से यू हैव टू टेक टू इन द जूस, तो जूस को 20 मिनट तक आपको समय लगा के लेना है, और उसके बाद 2-1.5 घंटे बाद फिर थोड़ा मात्रा में जूस, ऐसे करके 100 ml का जूस दिन में 4 times आप ले सकते हैं, जब भूख लगे तब आपको लगा कि अभी लेना है तब आप 100 ml का लें, इसका ना लेना है, पहले जूस जितना दिन जूस है उतना दिन जूस पे रहना है, जितना दिन निर्जला करे उतना दिन जूस पे, उसके बाद आप जूसी फ्रूट पे आइए, उसके बाद आप फ्लेशी फ्रूट जैसे पपैया चीकू वो सब में आइए, उसके बाद आप सलाड वगैरह कुकुम्बर टमाटर ले सकते हैं, तो और लेकिन निर्जला फास्टिंग जब करे सेवा भी करना है, जो आप फास्टिंग करे जो आप नहीं लिए वो भी आप डिस्ट्रीब्यूट करना है, दान करना है, चाहे फ्रूट्स बांट दीजिए, चाहे मनी के हिसाब से जहां भी आपको अच्छा लग रहा है सहयोग करिए, ये भी जरूरी है ताकि हम शरीर से स्वस्थ होंगे। ओके क्वेश्चन आ गया, आई गॉट वन क्वेश्चन, समबडी हैज जस्ट आस्क्ड मी क्वेश्चन, इफ यू टेक अ लेमन वाटर, नींबू का पानी लेंगे, इफ दे हैव अ जॉइंट प्रॉब्लम वुड दैट वर्क अगेंस्ट दैट, उससे दर्द ज्यादा बढ़ जाएगा, जॉइंट्स का प्रॉब्लम होगा तो?
फास्टिंग फास्ट उसके बाद फास्टिंग नहीं कर पाएंगे तो आप लेमन वाटर अगर भी लेंगे तो आप खाली लेमन वाटर पे भी करेंगे तो भी नहीं जॉइंट पेन मतलब नहीं बढ़ती है, आपका अपने आप गंदगी उल्टा निकलेगा। ओके सो व्हाट शी सेइंग, एक सवाल है दीपक भाई, यस गो अहेड, आई हैव वन क्वेश्चन, आई जस्ट गॉट अ वन क्वेश्चन फ्रॉम somebody, somebody sent me. क्वेश्चन है कि कोई आनंदी माँ कोई नया नया है, उसने कभी निर्जला नहीं किया, सो वो कैसे अपने आप को मोटिवेट करे एंड कैसे लाइक विल पावर से ही दे कंप्लीट लाइक 24 आवर्स 36 आवर्स बिकॉज उसमें दे फील सो सिक इन बिटवीन, सो व्हाट टू डू एंड हाउ कैन वी जस्ट She explained very, very, very specifically how to do nirja. If you haven't done it, you do it for 8 hours. Then you increase one more hour. Then you add 2 more hours. You know, so slowly, slowly you increase. Now, what does intermittent fasting say? You eat food in the evening at 6 o'clock. Then next day morning, 6 o'clock is what? 12 hours. So then, you know, and then by the time noon comes in, that is when you break your fasting, right? So what she's saying that in order now you are going towards the nirjala fasting. So then next day if you're doing 12 o'clock, you're taking green juice. Take it at 2 o'clock. Then next time you do it at 4 o'clock, 6 o'clock. It would reach to 6 o'clock. Bingo! You got the nirjala done. So slowly she's saying, don't do. तो कैसे उसको कॉन्फिडेंस आ जाएगा निजला करे, वो पूछ रही है आनंदीबा। मेरा सवाल वो नहीं है, वो आपने समझाया, मेरा सवाल वो है कभी किसी ने कुछ किया नहीं, कैसे मोटिवेट करे टू डू इट एंड विल पावर, हाउ कैन वी जस्ट गो अहेड एंड डू इट लाइक कभी कभी कुछ नहीं करे समझना पड़ेगा कि मतलब जो भी पावर है मतलब गवर्नमेंट फूड में है, पहले गवर्नमेंट फूड पे आना है, उनको रॉ फूड पे आना है। निर्जला अगर नहीं भी कर पा रहे हैं तो जब भी भूख लगे तब वो रॉ फूड पे आ जाए, कुक फूड छोड़ दे, चाहे वो मतलब 7 बजे उनको भूख लग गई सवेरे मॉर्निंग 7 o'clock, तो 7 o'clock गवर्नमेंट फूड ले, चाहे जूस ले ले, उनको कुछ भी अगर जूस पे भी अच्छा लगता है तो जूस ले सकते हैं। ऐसे जब भी भूख लगे तब उसमें पहले कुछ दिन आ जाए, फिर उसके बाद ना अपने आप उनका वो चीज जब कुक फूड का, लेकिन एनिमा करना है, अगर वो लेते होंगे तब संजीवनी क्रिया एनिमा करना है, जैसे थोड़ा आगे चले जाएंगे जब भी भूख लगे तब वो ऐसे ले, और जैसे आगे चले जाएंगे एनिमा करते करते तो उनका कुक फूड का थोड़ा निकल जाएगा, तो फिर वो अपने आप रह पाएंगे 1 घंटा 2 घंटा ड्राई फास्टिंग कर पाएंगे, लेकिन पहले जैसे उठते ही अगर भूख लग रही तो गवर्नमेंट फूड पे आ जाए, और अगर एनिमा करेंगे तो भूख भी नहीं लगेगी जब निर्जला फास्टिंग करते हैं। ये बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आप 2 घंटे में 1 बार 2 घंटे में 1 बार भी एनिमा कर सकते हैं हम, अगर क्योंकि हमारा ऊपरी आंत को पानी मिल जाती है, जो बॉडी को जो चाहिए वो मिल जाती है, और उसमें हमारा कोई नुकसान नहीं है, और उससे हमको जो क्रेविंग होती है भूख का वो भी नहीं है। जब भी भूख लगा निर्जला करते समय अगर भूख ज्यादा लग गई तो आप एनिमा जरूर उस टाइम कर लीजिए, तो करेंगे तो आपका वो भूख कम हो जाएगा और बढ़ जाएगा निर्जला का। ये सुरेश भाई एक क्वेश्चन आ गया है कि डिटॉक्स जूस की हम बात कर रहे हैं तो उसका बताइए कैसे, क्या डिटॉक्स जूस क्या होता है, कैसे बनाते हैं? डिटॉक्स जूस सबसे पहले हमारा खीरा करेला टमाटर का है, खीरा मींस क्यूकम्बर और अपना पोटैटो टोमेटो और बिटर गोर्ड। अच्छा, तो इसमें 20% हमें पानी मिलाना है, बिटर गोर्ड इज अ करेला बाय द वे, तो 20% हमें पानी इसमें मिलाना है, उसको ग्राइंड मिक्सी में अच्छे से करके कपड़े से छान लेना है। अच्छा, वो दे ही सजेस्टिंग यू डोंट हैव टू हैव अ जूसर, ही सेड यू कैन मिक्स इट अप एंड ग्राइंड इट इन अ ग्राइंडर, बेसिकली हाई स्पीड ग्राइंडर, एंड देन यू गो एंड सीव इट इन योर क्लोथ, यू नो यू टेक द फाइबर्स आउट एंड जस्ट टेक द प्योर जूस। दूसरा जूस एस गार्ड का है, वो भी डिटॉक्स जूस है हमारा, उसमें 300 ग्राम एस गार्ड एक आदमी के हिसाब से काफी रहेगा। अच्छा, उसको भी वही ग्राइंड करना है, 20% पानी डालना है,
और कपड़े से छान लेना. या सो दिस व्हाइट व्हाइट मेलन विंटर मेलन व्हाट दे कॉल द एश गार्ड इट हैज नो टेस्ट बेसिकली इट्स अ प्योर जूस एंड यू कैन गो एंड ब्लेंड इट इन एंड देन गो एंड पुट इट इन अ सीविंग क्लॉथ एंड जस्ट टेक द फाइबर आउट. गो अहेड. तीसरा जूस अपना टोमेटो का है. अकेला टोमेटो का भी वही है, उसमें भी 20% पानी मिक्स करना है, ग्राइंडर करना है और कपड़े से छान लेना. तो अकेला ये तीन जूस अकेले भी ले सकते हो? हाँ, तीनों जूस अलग अलग है, अलग अलग जूस है, तीनों में से कोई भी एक. एंड यू कैन टेक एनी ऑफ दैट जूस एज योर डिटॉक्स जूस एंड देन यू कैन मिक्स इट ऑल्सो इफ यू वॉन्ट टू. इज देयर एनी अदर क्वेश्चन? आई थिंक वी हैव टेकन लॉट ऑफ टाइम ऑफ आनंदीमा एंड सुरेश भैया. So I'm going to thank them on behalf of NDS North America. And we will continue our meeting to next Saturday, similar time. Next time I won't make a mistake. I'm so sorry. So just one thing is that you, whatever you are listening to us, now if we meet next time, until then you will come to the government food and juice so that we will do Nirjala here when in Navaratri, Param Puja Sadhya Bibi Chauhan Guruji ka snanik dhim hai. हम जब करेंगे आप लोग भी हमारे साथ. अरे क्या बात है, क्या बात है, वाह वाह वाह, क्या बात है. तो हम गुरुजी को बताएंगे फॉरेन अमेरिका में रह के भी, सब बाहर रह के भी, देखिए गुरुजी आपको यहीं से हमारे साथ कनेक्ट है और कर रहे हैं बोल के. अब गुरुजी को बहुत खुशी लगेगी कि बहुत अच्छा, मतलब सब कोई कर रहे हैं बोल के. तो सब कोई आ जाइए अगले सैटरडे, फिर हम सब मिलेंगे संडे या सप्ताह जो भी दीपक भाई बताएंगे. और आप लेकिन तब तक पूरी तरह गवर्नमेंट फूड पे आ जाइए और बहुत सब कोई जुनून से करेंगे, एक अच्छा वातावरण बनेगी और वर्ल्ड में एक मैसेज जाएगा सभी के पास एक कि एडवांस न्यू डाइट सिस्टम में कितना ताकत है, ये तप सेवा सम्मेलन का मार्ग में कितना पावर है, ये करना है सबको मिल. आनंदी माँ जब भी बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि यह हमको करने का है, हम कर सकेंगे. अरे वाह, क्या बात है, क्या बात है. तो पुनीता जी, पुट अ ग्रुप टुगेदर ऑन योर व्हाट्सएप ग्रुप टुगेदर एंड देन वी विल बी कंटिन्यू इन टच विथ यू. And please encourage them to quit the cook food period from now, from today, and just go on rasahar, just juice diet. And next Saturday, Anandima is going to ask you: is everybody quit the eating cooked food or not? You should be able to say yes. We all have quit eating cooked food. Okay. So and we have stayed in a juice diet because she is going to take us to Nirjala for 9 days. Can you imagine if person never have done? Fasting and then going to Nirjala after 10 days, beautiful. It's a big achievement, just climbing Mount Everest, you know. So let's go for it, okay? Guys, thank you for all everybody's time.